अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा सर ब्रिगेडियर सलीम का, हमारे सीनियर बहुत इज्जत से डॉक्टर जमील साबित, कर्नल जाहिद, डॉक्टर शहजाद करीम, डॉक्टर सज्जाद, कि जिन्होंने अपने कीमती प्रैक्टिस में से टाइम निकाल के आए, और ताकि बस इट्स अ टीम वर्क, और जब तक टीम वर्क नहीं होगा कोई भी चीज़ आगे नहीं चल सकती। नाउ कमिंग टू द टॉपिक, दिस टॉपिक इज स्लाइटली डिफरेंट फ्रॉम द टॉपिक्स वी हैव बीन डिस्कसिंग सो फार, बट दिस इज एन इंटेग्रल पार्ट स्पेशली इन क्रॉनिक डीजनरेटिव पेन कंडीशंस। आई विल बी डिस्कसिंग पीआरपी, दैट इज प्लेटलेट रिच प्लाज्मा, एंड ऑटोलोगस एडवांस्ड स्टेम सेल थेरेपी एज रीजनरेटिव मेडिसिन for chronic pain management and cartilage regeneration. Three parts: an overview of PRP and adult stem cells, what is the evidence and what is the way forward. Platelet rich plasma, kitne log hain hamare jo interventions kar rahe hain aur PRPs inject kar rahe hain? Very few. I think for chronic degenerative conditions, knee osteoarthritis, shoulder arthritis, facet arthropathies, degenerative disc disease, desiccated changes in disc, this should be done. And when we do autologous, this is absolutely nothing to be feared of injection or cross infections or anything else. We need to maintain the sterile conditions. What is PRP? PRP, platelet rich plasma, the abbreviation is PRP, is blood plasma that has been enriched with platelets. As a concentrated source of autologous platelets, PRP contains and releases through degranulation. The key is degranulation. कुछ जगहों पे हमारे यहाँ लाहौर में ये सुना है हमने कि जी वो आते हैं सैंपल लेते हैं कहीं चले जाते हैं और दो घंटे के बाद सैंपल आते हैं PRP. The guidelines is कि after you prepare the PRP with centrifugation, मैं थोड़ा सा briefly discuss करूँगा, you have to inject it within 15 minutes. Otherwise वो सारी जो degranulation process है वो reverse हो जाता है, clumping हो जाती है platelets की, और जो आप वहाँ पे controlled inflammation और उसे regeneration का cascade trigger करना चाह रहे हैं वो नहीं होता. Several different growth factors and other cytokines that stimulate healing of the bone and soft tissues. By definition, platelet-rich plasma is defined as a sample of autologous blood with concentrations of platelets in a given volume of plasma that is above the concentration found in the whole blood. It can be 2 times, it can be 4 times. Jitna acha aapka टेक्निक है सेल वो पीआरपी को हार्वेस्ट करने की उतना अच्छा काउंट मिलेगा. वी कैन 2.2, 2.3, ठीक है, और दिस इज नॉट डिफिकल्ट टू अचीव. दिस इज हाउ इट इज कि आप उसको सेंट्रीफ्यूज करते हैं, देन आरबीसीज आर द लोअर पार्ट, प्लेटलेट पुअर प्लाज्मा इज द अप, जो इन बिटवीन बफी कोट है, दैट डर्टी समथिंग दैट called that is the thing we need to take out. That is what is PRP. What it contains: platelet-derived growth factor, transforming growth factor beta, fibroblast growth factor, insulin-like 1 growth factor type, insulin-like growth factor 2, vascular VGF, epidermal growth factor, interleukin 8. Keratinocyte growth factor, connective tissue growth factors, and many more as well. This is the simple procedure. From any peripheral vein, we draw the blood. We can draw minimum of 20 ml and maximum of 50 to 60 ml, depending upon कि आपको कितना count और कितना volume चाहिए, कितने area में आपने inject करना है. Then we separate the platelets with centrifugation. There are 2 types of centrifugation process. One is the hard spin, the other is the soft spin. It's better we use the soft spin. Farak sirf ye hai ki hard spin suddenly accelerate karta hai aur suddenly decelerate karta hai. To jo soft spin hai usme gradually
वो एक्सेलरेट करता है और ग्रेजुअली डिसेलरेट करता है, जिससे जो क्लंपिंग है या जो काउंट है वो बेहतर होता है. देन वी गेट द मिडल पार्ट प्लेटलेट पीआरपी द बफी कोट और देन वी कैन इंजेक्ट एनीवेयर इन द आर्टिकुलर शोल्डर जॉइंट नी जॉइंट फैसेट जॉइंट्स इंट्राडिस्कल एनीवेयर. Now one more thing, photo activation. Why nature has created different colors? Any idea? ये मुख्तलिफ रंग क्यों है? एक तो aesthetic sense है ना, उसके अलावा इनके physiological effects हैं. Different tissues में different yellow color का अपना effect है, red का stimulatory effect है, blue का calming effect है. जो phototherapy या light therapy itself is a science. What we do, we use photobiomodulation. Photobiomodulation means ke using of monochromatic light. Monochromatic means one wavelength. Agar hum visible light ki baat karein, to isme blue se leke red tak hamare paas spectrum hai jo visible hai. So that is around 530 se 680 700 tak hame jo visible light hai. उससे पहले अल्ट्रावायलेट है एंड देन नियर इंफ्रारेड एंड इंफ्रारेड. तो सो वी यूज दिस इज द पेटेंट डिवाइस एडिस्टेंट लाइट एंड दिस कॉस्ट अराउंड $6,000. हम पाकिस्तान में टेरिफ्री में बैठ के $6,000 सिर्फ लाइट सोर्स के लिए लगाना. बट वी डू दिस इज अवेलेबल इन द मार्केट अराउंड 1,200 to 3,000 डिपेंडिंग आपने किस क्वालिटी की लेनी है. एंड दिस जनरेट 3-4 डिफरेंट ब्लू रेड येलो. आप हम पीआरपी को हार्वेस्ट करने के बाद 5 to 7 मिनट्स इस लाइट में फोटो स्टिमुलेशन करते हैं. व्हाट फोटो स्टिमुलेशन डज इज कि जो माइटोकॉन्ड्रियल फंक्शन है उसको इंप्रूव करते हैं. जितनी क्रॉनिक कंडीशंस हैं उसमें व्हाट हैपेंस के माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो एट ए लोअर लेवल काम कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से जो क्रॉनिसिटी ऑफ द डिजीज है प्रोलॉन्ग करती है. और एट मॉलिकुलर लेवल क्या होता है कि जो इंट्रा सेलुलर नाइट्रस ऑक्साइड का लेवल है वो इंक्रीज करता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फॉल करता है. व्हाट अ लाइट फोटोन डज इज कि ये जो साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज इज अ फोटो मॉलिक्यूल, उसमें और नाइट्रस ऑक्साइड के दरमियान जो बॉन्ड बनते हैं उसको डिसोसिएट करता है. वो साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज जो है एटीपी की प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करता है और नाइट्रस ऑक्साइड हमें एक्स्ट्रा सेलुलर चाहिए और वहां पे पीएच जो है वो इंप्रूव करता है, तो जो फिजियोलॉजी है वो इंप्रूव करती है. तो सो बाय स्टिमुलेटिंग बाय फोटो एक्टिवेशन वी कैन इंप्रूव द एफिकेसी ऑफ द पीआरपी. दीज आर द सो मेनी ऑल कंडीशन वी कैन यूज इन एमएसके पेन, in sports injuries, rotator cuff tear, all those conditions we can inject anywhere in the body. Tendinopathies, main intra-articular, intradiscal. So, I mean, and you don't need to be fear कि अगर आपने steroid condition में और autologous use कर रहे हैं, right? There is one precaution कि जब हमने कोई भी regenerative treatment PRP कर रहे हैं हम बहुत ज्यादा NSAIDs नहीं देते. रीजन के वो एंटी इंफ्लेमेशन, ठीक है, तो उसकी बजाय हम ट्रामाडोल और पैरासिटामोल का जो कॉम्बिनेशन है उसको यूज कर सकते हैं, ताकि जो इनका कंट्रोल्ड इंफ्लेमेटरी इफेक्ट है उसको हम इनहिबिट ना करें. सो दैट इज वन की. ऑटोलोकस स्टेम सेल्स. एनी आइडिया के स्टेम सेल्स के एनीवन? स्टेम सेल्स हैं क्या? दैट इज ट्रू. थोड़ा सा लाउड ताकि बाकी लोग भी सुन लें. ओनली इन द एम्ब्रियो? सो व्हाट आर द बेसिक्स? द लाइफ स्टार्ट्स विद वन एग, द फर्टिलाइज्ड एग. It produces daughter cells. They undergo multiple divisions. Blastocyst is produced. This is where we get the pluripotent cells from the inner mass of the blastocyst. But that is very controversial. Then further divisions, and the fetus is formed, and then the
grown human body. This is the life story, starting from the one cells, daughter cells, blastocyst, further differentiations and transdifferentiation, fetus formation, and then the growth after birth. The qualities or why is stem cell different? Stem cell has got two characteristics. One is self-renewal. The stem cells are undifferentiated cells which can maintain their population by dividing or producing their offspring with the specimen with the same characteristics the parent stem cell has. And at the same time, they can differentiate to give rise to specialized cells like muscle cells, nerve cells, or other bone, fat, all those tissues. So these are the two characteristics. One is self-renewal, and other is the differentiation. Now even there is evidence for trans-differentiation. Adult stem cells are undifferentiated cells found throughout the body after embryonic development, even after birth, multiplied by cell division to replenish dying cells. ये जो हमारी wear tear चल रही है, within 90 days पूरी skin की surface जो है वो replace हो जाती है. क्यों? कि जो underlying stem cells हैं, वो नए cells produce कर रहे हैं, जो replenish कर रहे हैं. इसी तरह जो gut की endothelial lining है, within hours change होती है. This is जहाँ पे stem cells जो हैं, they are important. Multiply by cell division to replenish dying cells and regenerate damaged tissues. Different types जो available हैं हमें adult stem cells में hematopoietic bone marrow cell, mesenchymal stem cell mostly from adipose tissue or fat tissue. Now this is recent development. We get peripheral blood derived very small embryonic like stem cells. This is huge breakthrough. So without going into the controversy of embryonic stem cells, जहाँ पे religious, social इतनी तरह की controversies हैं, we can get almost similarly potent, pluripotent cells from peripheral blood. Then there are tissue-specific cells, endothelial, olfactory, neural crest, testicular, neural. Every tissue has got source of stem cells. There are four specific properties which are not with the specialized cells. One is defined cells. Location, they are identified in all the organs almost, fat, brain, bone marrow, peripheral blood, blood vessels, skeletal muscles, skin, teeth, heart, gut, name any tissue. They are thought to reside in a specific area of in plasticity. Plasticity se kya murad hai? What is plasticity? Any idea? It means that one type of stem cells can be stimulated in lab to produce cells from other lineage. Like के मैंने कहा था कि हमने अगर bone marrow से cell लेके हम उनको engineering करें उनकी genetic, तो हम उनसे वो tissues बनाते हैं. Types of organs or tissues other than expected from the cells predicted lineage. Types of stem cells, अभी ऐसे बात की थी embryonic stem cells are found in the blastocyst, inner mass of the blastocyst, and then they can be cultured in the lab to grow different. But the problem is, this is still in the lab stage. There is not one published evidence where it's been recommended of all types of tissues. They are called pluripotent. Then we call the tissue or adult stem cells what we are talking about. And they are autologous as well. They are multipotent. Difference kya hai? Potentially limitless in supply. Patients can use their own cells for treatment and therapy. These are politically, religiously neutral, not offensive to any major interest group, or and they do not generate any controversy.
adult stem cell research is complicated, it's rapidly changing, new evidence is coming. Today's medicine is generally tries to support, treat injured tissues and organs, but stem cells may someday simply replace them. Different published papers throughout the world. What is the way forward? We need to learn from others. We need to learn from our experiences. We need to integrate all possible modalities. With positive evidence for treating different diseases, including chronic pain, we cannot add numbers to years, but we can add quality to years. Any questions or suggestions? Ladies first. Ji, ma'am. It's an umbrella. उसमें आपको स्पेस्टिसिटी मिलती है, उसमें आपको कॉग्निटिव डिसफंक्शन मिलता है, एपिलेप्सीज हैं उनको, सेंसरी न्यूरल डेफनेस, सो मेनी, इट्स एन अम्ब्रेला ऑफ डिजीजेस. तो आप स्पेस्टिसिटी में, जैसे कन्नर साहब ने कहा कि फिनोल इज वन थिंग, ठीक है, बट प्रॉब्लम इज कि इन लोगों में इस प्राइमरीली द ब्रेन डैमेज, ठीक है ना, फ्रंटल कॉर्टेक्स मोस्टली डैमेज होती है, उसकी वजह से आपने 3-6 महीने के बाद स्पेस्टिसिटी बोटॉक्स इजेक्ट कर दिया. पीआरपी का रोल यह है कि ये रीजनरेट भी करता है. तो शुरू जहाँ पे इनिशियली आप फिनोल या बोटोक्स, उसके बाद जब आप पीआरपी इंजेक्ट करेंगे तो आप रीजनरेशन को स्टिमुलेट करेंगे, तो जो उसका इफेक्ट है वो प्रोलॉन्ग करेगा. यस, एट एनी स्टेज. ये पेरिफेरल ब्लड डिराइव्ड स्टेम सेल्स हैं, दे आर इन द बोन मैरो. तो हम पेशेंट को पहले 4 से 5 दिन जो क्लोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर्स है फिलग्रास्टिन, वो उसको सपोर्ट देते हैं, वो सेल्स को मैरो से पेरिफेरल ब्लड में मोबिलाइज करता है. देन आफ्टर 5 डेज हम उसकी थ्रू एफ्रेसिस सिस्टम कोई 4 लीटर ब्लड प्रोसेस करते हैं 3 to 4 आवर्स में, एंड वी गेट 70 to 100 ml ऑफ प्रोडक्ट, जिसमें मोनोक्लोनल मोनोन्यूक्लियर या ये पेरिफेरल ब्लड स्टेम सेल्स इफेक्ट है. एक तो ये है कि वो नेचुरल कंट्रोल्ड इन्फ्लेमेशन के थ्रू रीजनरेशन के प्रोसेस को ट्रिगर करते हैं, एंड सेकंड इज के थ्रू अगेन कीमोटैक्सिन एंड साइटोटैक्सिस द नंबर ऑफ इनहेरेंट स्टेम सेल्स, उनकी नंबर और क्वालिटी इम्प्रूव करती है. क्योंकि नेचुरली एक जो हेल्दी बच्चा है उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेम सेल्स हैं, एडल्ट स्टेम सेल्स. विद एवरी डेकेड ऑफ लाइफ एक दो लोग क्लेम करते हैं बोन मैरो इन्फ्लेमेशन और इन्फेक्शन. सिमिलरली स्टेम सेल्स दे हैव इनहेरेंट सिस्टम, दे गेट अट्रैक्टेड टू द डीजनरेटेड टिश्यूज, टू द इन्फ्लेम्ड टिश्यूज, जहां पे तो वो जो बहुत सारा फैसिनेशन बनाई हुई थी चाइनीज ने और इंडियंस ने कि आप ब्रेन के अंदर जाकर इंजेक्ट करें, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर इंजेक्ट करें, एब्सोल्युटली रबिश. ये ब्लड ब्रेन बैरियर भी क्रॉस करते हैं, इतना छोटा साइज है, और ब्लड सीएसएफ बैरियर भी क्रॉस करते हैं. तो सो यू कैन इंजेक्ट आईवी. और ये स्टडी जर्मन्स ने ट्रीटिंग दी आर्थराइटिस इन 2011, और सारे 60+ एडवांस एज ग्रुप था, 70 पेशेंट्स थे, उसमें से कुछ 40 के अराउंड डायबिटिक्स थे. आफ्टर 3 to 6 months मोस्ट ऑफ देम स्टार्टेड गोइंग इनटू हाइपोग्लाइसेमिया. उन्होंने ऑटोलोगस एडिपोस सेल्स नी में इंजेक्ट किए थे. जब मतलब इट वाज अ सरप्राइज, दे केम टू नो कि जी उनका डायबिटीज के पैरामीटर्स इंप्रूव कर गए, कि जो सेल्स उन्होंने इंट्राक्यूलर इंजेक्ट किए दे होम्ड इनटू पैंक्रियास, और उसकी वजह से उसका फंक्शन इंप्रूव हुआ, तो उनके ग्लाइसेमिक कंट्रोल बेहतर हो गए. तो सो अगर नी से जो पुअरली मतलब ब्लड सर्कुलेशन जिसकी है, तो अगर आप डायरेक्टली ब्लड में देंगे तो जहां पे रिक्वायर्ड है दे विल गो एंड सेटल देयर. सर, ये सर वो ऑटोलोगस नहीं है ना,
वो हम आपको पढ़ाएंगे. It is bitterly to discuss. ठीक है ना. दूसरी बात है कि पता नहीं कितने दिन पुराना ब्लड है आपके पास, कब पहुंचते हैं. हमने कहा कि जो सारी साइंस है वो डी ग्रेनुलेशन की है, कि जब आप उसको सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो वो थ्रू डी ग्रेनुलेशन वो सारे ग्रोथ फैक्टर्स जो हैं वो रिलीज होते हैं. आपने क्यों ब्लड डोनेशन, मतलब हम ऑटोलोगस के अलावा किसी चीज को एडवोकेट नहीं, एविडेंस नहीं है. अपना ब्लड हो सकता. हाँ तो अपना बिल्कुल कर सकते हैं. Research work is going on right now in Pakistan regarding the stem cell therapy. Any research work? Any research work is going on? Yes, there are different centers. कल सब बताएंगे कि पिंडी में जो इनका एक सेंटर है वहाँ पे बिलियंस ऑफ रुपीस की मशीनरी आई और वहाँ पे भी रिसर्च वर्क हो रहा है स्पाइनल कॉर्ड इंजरी पे. इस तरह काशी में काम हो रहा है, आगा खान में देयर डेवलप स्टेट ऑफ द आर्ट लैब. चिल्ड्रन हॉस्पिटल में दे ट्राइड फॉर बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन, अनफॉर्चुनेटली कपल ऑफ फेलियर्स. हमारी गवर्नमेंट बस एक दफा कहती है कि बंद कर दो. इट्स नॉट लाइक दिस, पूरी दुनिया में फेलियर होते हैं. एट आर सेंटर वी आर पब्लिशिंग स्टडीज, मतलब देयर इज गोइंग ऑन एंड बट द की इज इट हैज टू बी ऑटोलोगस. इट कांट बी होमोलोगस. क्योंकि FDA ने 2017 अक्टूबर में पब्लिक हियरिंग की, उसने चार चीजें रेकमेंड की. इट हैज टू बी ऑटोलोगस, वन सर्जिकल प्रोसीजर. ये नहीं कि आप उसको एक लें एक प्रोसीजर में, उसको हफ्तों के बाद आप उसकी नेचर चेंज ना करें. आप मतलब सेम डे प्रोसीजर करें. FDA हैज गॉट नो डिसअप्रूवल. और देर आर हंड्रेड ऑफ स्टेम सेल क्लिनिक्स वर्किंग इन USA डूइंग ऑटोलोगस स्टेम सेल. नाउ विल टेक 3 to 5 minutes. दिस कूल लीफ कूल्ड रेडियो फ्रीक्वेंसी ट्रीटमेंट. रेडियो फ्रीक्वेंसी ट्रीटमेंट पे बात हुई है, हमने लास्ट टाइम भी बात की थी. ठीक है, डॉक्टर जमील साहब ने बहुत डिटेल सारी उसकी, तो मोस्टली वही लोग हैं तो हम डिटेल में नहीं जाएंगे. इंडिकेशन फॉर यूज, कंपेरिजन बिटवीन कन्वेंशनल RF एंड कूल्ड RF, लेजर साइज एंड ज्योमेट्री, और एप्लीकेशन क्या है पेन मैनेजमेंट में. दिस इज वेयर वी कैन यूज रेडियो फ्रीक्वेंसी और कूल्ड रेडियो फ्रीक्वेंसी. आज हम दो प्रोसीजर्स करेंगे भी. SI joint, knee, hip, medial branch block और bioaculoplasty intradiscal. This is how our generator looks like. एक there is one active electrode जो current को या radio frequency energy को transfer करता है body में. Then passive electrode or grounding pad. Then this is the radio frequency generator and the patient. So four things. Principle क्या है ionic heating के? Charge is alternated 460 kilohertz पे. Ions in the surrounding tissue of the electrode, they start moving and create friction. This friction produces heat. So the key is, unlike any thermal treatment, radio frequency में जो हमारा electrode है वो heat नहीं होता, वो सिर्फ transfer कर रहा है alternating energy और current को, जिससे ऑसिलेटरी या फ्रिक्शन मूवमेंट होती है आइंस में और हीट जनरेट होती है. देन दिस हीट इज डिटेक्टेड बाय द प्रोब एंड द नीडल इन इटसेल्फ, और फिर वो टेम्परेचर जो है आपको जनरेटर पे यू कैन फील इट, उसको आप रीड कर रहे हो. इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज, टिश्यू इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी, इम्पीडेंस, लोकल करंट डेंसिटी, थर्मल प्रॉपर्टीज, डॉक्टर साहब हैज गॉन ऑल इन डिटेल इन दिस लेक्चर. लेयन साइज, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन कूल्ड एंड कन्वेंशनल RF. जो कन्वेंशनल RF है उसमें हम 80 डिग्री टेम्परेचर पे लेयन प्रोड्यूस करते हैं, और आई विल शो द पिक्चर्स, कि जिसकी वजह से जो इमीडिएटली सराउंडिंग टिश्यू है
उसमें चारिंग भी हो सकती है और उसकी एब्लेशन भी हो सकती है, और जितना हम सेंटर से परे जाते हैं टेम्परेचर डिक्रीज करता है, तो इसका जो कन्वेंशनल आरएफ का है लेजन साइज इज नॉट दैट बिगर। तो सो जब हम मीडियल ब्रांचेस कर रहे होते हैं तो वी कम एट एन एंगल कि हमारी जो नीडल प्रोब है वो मैक्सिमम एरिया को टच करे और हम बड़ा लेजन दें। तो जब हम कूल्ड आरएफ यूज करते हैं तो उसका लेजन साइज इज 4 times बिगर, तो उसके लिए हमें एंगल्स की और उतनी स्पेसिफिकेशंस की जरूरत नहीं है। प्लस द अदर डिफरेंस इज के दिस यू कैन सी कि जो स्टैंडर्ड आरएफ है उसमें जो लेजन है उसका साइज इज दिस मच, और अगर कोई एनाटॉमिकल वेरिएशंस हैं तो वी मिस दोज, तो पेशेंट को पेन जो है अर्ली रिलैप्स कर सकती है। ऑन द अदर हैंड दिस इज ह्यूज लेजन और जो आपके एनाटॉमिकल वेरिएशंस हैं यू कैन कवर दोज और पेशेंट को लॉन्ग टर्म रिलीफ मिल सकता है। The other difference is कि these electrodes are internally cooled, water pump होता है जो cooled water को circulate करता है, उसकी वजह से जो temperature है हमें 80 degree पे लेके जाने की जरूरत नहीं होती, आप 60 degree पे lesion देते हैं और lesion size is far bigger। This is the illustration of the lesion. This is 5 times larger in volume and it's a spherical lesion. जबकि उसमें ओवर लेजन है अराउंड द टिप। देन दिस इज द फिजिक्स, दिस इज कूल्ड आरएफ लेजन, यू कैन सी के कितना डिफरेंट कितना ह्यूज लेजन। दिस इज द लेजन विद कूल्ड आरएफ एंड दिस इज द स्टैंडर्ड लेजन। तो सो इफ यू मिस द अदर इनफ्लेम्ड नर्व या तो हमें स्ट्रिप लेजन मल्टीपल लेजन्स देनी पड़ेंगी और उसमें हम एक ही लेजन में ज्यादा एरिया या ज्यादा जो इन्फ्लेमेटरी जो हमारे पास है उनको हम कवर कर सकते हैं। ऑक्सीपिटल न्यूरेल्जिया में वी कैन डू बोथ हर्मन पल्स्ड, सर्वाइकल स्पाइन में फैसेट मीडियल ब्रांच हम कैलकुलेशन करते हैं, लंबर स्पाइन में, थोरैसिक स्पाइन में, एसआई जॉइंट, डिस्क बाई एक्लोप्लास्टी, जेनिकुलर नी में, ऑब्चुरेटर एंड फेमरल नी हिप में, दिस इज हाउ वी डू कि आप मल्टीपल लेजन्स देके जो सोर्सेज हैं एसआई जॉइंट के जो सप्लाई है, दिस इज S1 देन S2, दिस इज फॉर हिप के आप दो लेजन यहाँ पे देंगे, देन सुपीरियर पार्ट पे लेजन देंगे, then for canicular we give 4 lesions, 2 superior canicular, 1 inferior and 1 to vastus medialis. Then facets ke liye medial branch ke we go at the curve and we ablate the nerve by oculoplasty ke jahan pe annular tears hote hain annulus we don't go into the nucleus aur wahan pe hum short tip use karke wahan pe rf deke उसकी जैसे सोल्डरिंग आप करते हैं कि वहां पे जो क्रैक्स हैं उनको रिपेयर करते हैं, दिस इज बाय एक्लोप्लास्टी। डिफरेंट नंबर ऑफ पेपर्स पब्लिश, थैंक यू सो मच।